सो गाइज ये है थार 5 डोर का डैशबोर्ड का लेआउट, पूरा एक बार चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ये सारे स्विचेस हैं, यहाँ पे भी आपके पास में कई सारे स्विचेस हैं। सॉफ्ट टच मटेरियल है, ये सॉफ्ट टच मटेरियल है। ऑटो डिमिंग IRVM है। ऊपर आपके पास में काफी बड़ा पैनोरामिक सनरूफ है। हैंडल बार है, ये भी सॉफ्ट टच मटेरियल के साथ में आपको मिल रहा है। यहाँ पे काफी बड़ी स्क्रीन आपको मिल रही है। 360 कैमरा जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है, ये देख सकते हो कुछ इस टाइप का। वॉल्यूम रॉकर्स, 2 AC के कंट्रोल्स, यहाँ पे कई सारे स्विचेस जो है वो आपको मिल रहे हैं, देख सकते हैं। वायरलेस चार्जिंग पैड भी है और ये आपके पास में गियर लीवर, 4x4 का गियर लीवर, ओके। ग्लव बॉक्स, दैट्स इट। और यहाँ पे ऑटो होल्ड का बटन, इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक, और ये आप देख सकते हैं इसकी चाबी। यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस है, वेंटिलेटेड सीट्स आपको मिल जाती हो, और पैनोरामिक सनरूफ आप लोग देख चुके हैं। हैंडल बार यहाँ पे भी आपको मिल रहा है।